दोस्तों केवीएस एनवीएस टीयर 1 एग्जाम कंप्लीट हो चुका है और डिफरेंट एग्जामिनेशंस में क्या क्या आपके एक्सपेक्टेड कट ऑफ हो सकते हैं ताकि आप अपने टीयर 2 एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर सकें। तो एग्जाम लेवल के अकॉर्डिंग मैंने यहाँ पर बाइफरकेट किया है। पीआरटी लेवल पर आपने 180 प्लस स्कोर किया है तो यू आर इन अ सेफ पोजीशन। आप टीजीटी लेवल पर 160 प्लस स्कोर किया है तो यू आर इन अ सेफ पोजीशन। और पीजीटी लेवल पर 150 प्लस आपका स्कोर है तो यू आर इन अ सेफ पोजीशन। ठीक है, तो ये आपकी कट ऑफ रहने वाली है आपकी डिफरेंट एग्जामिनेशंस के लिए। हालांकि टीजीटी पीजीटी में सब्जेक्ट वाइज कट ऑफ बनने के चांसेस ज्यादा हैं, तो उसमें हर सब्जेक्ट की कट ऑफ डिफर कर सकती है सब्जेक्ट के अकॉर्डिंगली। बट एक नॉर्मल स्कोर मैंने आपको बता दिया है कि इतना अगर स्कोर है तो आप टीयर 2 की प्रिपरेशन स्टार्ट कर सकते हैं। सो ऑल द बेस्ट, टेक केयर, थैंक यू, बाय बाय।